हेलो गाइस, अभी आप यहाँ देख सकते हैं कि आज हमारी यूनिवर्सिटी में रेस्क्यू टीम आई है। तो यहाँ एक परिंदा फंस गया है, उसको बचाने के लिए। ओहो, ये यू कैन सी हियर, एक परिंदा यहाँ पे फंस गया है। ओहो, उसको बचाने के लिए ये रेस्क्यू टीम आई है। इसको आप देख सकते हैं। ओहो, बेचारा फंस गया है यार, वेरी मिजरेबल कंडीशन। बेचारा इधर फंस गया है, तो इधर अभी रेस्क्यू टीम आएगी और उसको निकाल लेगी। को बचाने के लिए पूरी अभी आप देख सकते हैं कि ये हमारी रेस्क्यू टीम ऊपर जा रही है, ऊपर कौवे को वहाँ से निकालने के लिए, रेस्क्यू करने के लिए। कंपेयर करो ना, यू कैन गेस द एनिमल वेलफेयर बाय दिस काइंड वीडियो। जिस तरह इस परिंदे को बचाने के लिए यहाँ टीम पहुँची है, काश हमारी और टीमें इंसानों को बचाने के लिए तो परिंदों का तो ख्याल रखा जा रहा है। अच्छी बात है, परिंदों का भी ख्याल रखना चाहिए, लेकिन इंसानों का भी ख्याल रखना चाहिए। इंसानों की भी रेस्क्यू होनी चाहिए जहाँ पे ये देख सकते हैं आप, अभी ये परिंदा ज़िंदा है। अभी इसको हमारी रेस्क्यू टीम का बंदा इसको वहाँ से निकाल लेगा इंशाअल्लाह। और भी परिंदे बहुत सारे इस परिंदे की वजह से जमा हो गए हैं, आप देख सकते हैं। There are a lot of birds. It has been saved successfully.
Now we are very thankful to this team who saved the world successfully. Successful operation by the rescue team. Congratulations, congratulations, congratulations to this rescue team. Hats off to you.